दुनिया में कई अजीबोगरीब जीव जंतु पाए जाते हैं। आज हम आपको दुनिया के ऐसे ही 5 जीवों के बारे में बताने जा रहे हैं जो दिखने में बहुत ही अनोखे और डरावने हैं। जापानी स्पाइडर क्रैब। ये जापान के समुद्र में पाया जाता है। इसका वजन 18 किलो और पैर की लंबाई 10 फीट तक होती है। मकड़ी जैसे बड़े बड़े पैरों के कारण इसको स्पाइडर क्रैब नाम दिया गया। जापानी स्पाइडर केकड़े का शरीर नारंगी रंग का होता है और पैरों में सफेद स्पॉट होते हैं। इसकी आंखें सिर के सामने होती हैं और 2 स्पाइक होते हैं। ये मछलियों से लेकर समुद्री घास और शैवाल खाता है। स्पाइडर की तरह दिखने वाला ये केकड़ा 100 साल तक जिंदा रहता है। पोटू बर्ड। मध्य और दक्षिणी अमेरिका में पाई जाने वाली ये चिड़िया अपनी चौड़ी आंखों की वजह से जानी जाती है। इसकी चोंच बहुत चौड़ी और अजीब होती है, जिसकी मदद से ये उड़ते हुए कीड़ों को पकड़ती है। ये कीट पतंग और टिड्डे खाती है। पोटू बर्ड की एक खास बात है कि ये सिर्फ रात में ही शिकार करती है। फ्रिल्ड लिजार्ड यानी झालर वाली छिपकली। ये छिपकली उत्तरी ऑस्ट्रेलिया और दक्षिणी न्यू गिनी में पाई जाती है। इसकी गर्दन पर झालर लगे होते हैं। फ्रिल गर्दन वाली छिपकली मांसाहारी होती है, जो छोटे जानवर जैसे गिलहरी और चूहों को खाती है, लेकिन खाने में इसे तितलियां, कीट पतंग और उनके लार्वा ज्यादा पसंद हैं। माउस डियर। ये जानवर इंडोनेशिया, बर्मा, ब्रुनी, कंबोडिया, चीन, लाओस, मलेशिया, सिंगापुर, थाईलैंड और वियतनाम में पाया जाता है। इसका मुंह चूहे की तरह दिखता है, जिसके कारण इसे माउस डियर कहते हैं। ये आकार में छोटा और 3 से 4 इंच लंबा होता है। इसकी पूंछ नहीं होती। आई मंकी। ये डरावना सा दिखने वाला जानवर मेडागास्कर में पाया जाता है। आई मंकी को बंदर की ही एक प्रजाति का जानवर माना जाता है। इसकी पूंछ करीब 2 फीट लंबी होती है। आई मंकी मांसाहारी होते हैं और छोटे कीट पतंगों को खाते हैं, लेकिन कभी कभी ये फल और कुछ खास पेड़ पौधे भी खाते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दोस्तों।